दोस्तों आजकल जो सानी कशीर में सर्दी तो खुशक हवा की वजह से रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम ज्यादा लबने यवान और इसके साथ साथ स्मॉग और सस्पेंडेड पोल्यूटेंट्स की वजह से इरिटेशन, कफ और ब्रीदिंग प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रहे हैं। कुछ सिंपल स्टेप्स से हम अपनी हेल्थ सेफ रख सकते हैं। सबसे पहले पानी और वार्म ड्रिंक्स, ये हमारे लंग्स को वार्म रखते हैं। बाहर निकलने से पहले स्कार्फ और मास्क लगाना जरूरी है। उसके साथ साथ हमें अपने इंडोर में ह्यूमिडिफायर का यूज करना चाहिए। ड्राई वेदर का इफेक्ट सिर्फ सर्दी नहीं लंग्स पर भी पड़ता है। इस मौसम में एजमा पेशेंट्स और छोटे बच्चों का ज्यादा ध्यान रखना चाहिए। स्टे वार्म, स्टे हाइड्रेटेड और इस सर्दी अपनी एक्स्ट्रा केयर कीजिए।